हेलो गैस, वेलकम टू माय चैनल। तो फ्रेंड, आज का टॉपिक है कैटरपिलर 775 डंपर है, जो इसके बारे में आपको बताएंगे। सोलोनाइड के बारे, सोलोनाइड 2 का डायग्राम बताएंगे और उसका क्या इफेक्टेड है। और उसको मैंने अभी रिसेंटली मैं उसको ट्रबल शूटिंग किया हूँ, मतलब 1-2 दिन के अंदर में। तो इसके बारे में भी आपको कुछ इसके बारे में नॉलेज देंगे, मतलब सोलोनाइड 2 का क्या प्रॉब्लम है, क्या वार्निंग आने से या कैसे क्या होता है, मैं इस वीडियो में बताने वाला हूँ। तो फ्रेंड, इस वीडियो पे लास्ट तक बने रहें। अगर इस चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करें। तो फ्रेंड चलिए, बोर्ड पे मैं आप लोग को बताता हूँ इसके बारे। तो फ्रेंड, सबसे पहले आप देख सकते हैं ये कनेक्टर देख सकते हैं, ये कनेक्टर है उसी का, तो ACM का। फिर उसके बाद मैं आपको बताता हूँ फ्रेंड, ये हो गया सोलोनाइड हो गया, ठीक है फ्रेंड। ये सोलोनाइड हो गया, ये हो गया चेचिस ECM। जो जितना भी है यहाँ से पावर ही ECM में यहाँ आता है, मतलब सोलोनाइड में आता है। तो भाई J2 को मैं अभी, इसका काम नहीं है इस डायग्राम में, इसलिए J2 को भी रहने देते हैं। आपको J1 के बारे में बताते हैं। J1 से ही कनेक्शन इसको सोलोनाइड में आता है। तो फ्रेंड, J1 को यहाँ पर मैं ब्रैकेट कर दिया, J1 ही है कनेक्टर। तो फ्रेंड, मैं आपको बताता हूँ, ये सोलोनाइड हो गया है। ये सोलोनाइड का ये 9 पॉइंट कुछ ओम्स हो जाएगा, ठीक है ना फ्रेंड। 9 पॉइंट कुछ ओम्स है। अगर इसको आप क्वांटिटी इसका चेक करेंगे तो फ्रेंड, आज ये डंपर में इसका एक प्रॉब्लम हुआ था। जैसे मशीन जैसे सही चल रहा था, और जैसे लोडिंग, हम मटेरियल लोडिंग कर रहे हैं, तो चलते समय मतलब गियर उल्टा पुल्टा, मतलब कभी 3-4 हो जा रहा। और रिटार्डर, जो ब्रेक रिटार्डर होता है, स्टॉपर होता है, वो ऑटोमेटिक लग जा रहा। तो इसके कारण से क्या हो रहा था, यहाँ पे लूज कनेक्शन हो रहा था। तो जब मैंने इसको ट्रबल शूटिंग में जब किया हूँ, तो ये जो सोलोनाइड का है कनेक्शन, यहाँ पे एक कनेक्टर होता था, ठीक है ना फ्रेंड। तो यहाँ पे कनेक्टर जॉइंट होता था, छोटा हार्नेस। तो यहाँ पे तो देखिए फ्रेंड, ये जो कनेक्टर है, यहाँ से फॉल्ट हुआ था। ये कनेक्टर ऑरेंज कलर का, तो ये देख रहे हैं ऑरेंज कलर का। तो यही यही जो कनेक्टर था फ्रेंड, ये वो ऑरेंज कलर का जो वायर नंबर है J838, और जो ये है ग्रे कलर का होगा 802, ग्रे कलर का है। तो फॉल्ट क्या था फ्रेंड, ये जो कनेक्टर था मेन हार्नेस का, यहाँ पर जॉइंट था, जो सोलोनाइड का यहाँ जॉइंट होता है, सारा और भी है, ये तो मैं 2 ही तार के आपको डिटेल से बता रहा हूँ। तो यहाँ पे क्या हो रहा था, यहाँ पे एक मतलब लूज कनेक्शन था यहाँ पे कनेक्टर पे। तो आप देख सकते हैं कनेक्टर पे। तो ये ऑरेंज का क्या हो रहा था, इसमें सोलोनाइड में, ये सोलोनाइड में जो क्या बोलते हैं 60 नंबर है, 60 नंबर में है। तो ये इसमें पावर नहीं आ रहा था सोलोनाइड में, फ्रॉम ECM रिटर्न का सिग्नल जो होता है वो इसमें नहीं आ रहा था। इसके कारण से ये मतलब हल्का से, ये जो 24 कोर होता है ना फ्रेंड एक वायर में, तो एक लगा हुआ था, वो भी मतलब लूज कनेक्शन था, रबड़ के थ्रो से वो था, रबड़ वायर में लगा हुआ था, लेकिन अंदर का कॉपर सारा निकल गया हुआ था। तो जब मशीन चलता था तो इस तरीके से टच करता था, फिर हटता था, टच करता था, हटता था। इसके कारण से ये प्रॉब्लम कर रहा था फ्रेंड। तो इसको आज ट्रबल शूटिंग किया हूँ, तो करने के बाद ये सही हो गया, मशीन सही चल रहा है। तो आप देख सकते हैं, ये डायग्राम है इसका, फ़ोटो खींच करके रख ले, ये आप कभी इसका आपका काम आ सकता है। तो फ्रेंड, आज का वीडियो कैसा लगा आप कमेंट करके ज़रूर बताएं फ्रेंड। अगर किसी चीज़ का भी, अगर आपको मशीन के बारे में कुछ जानकारी लेना है, कुछ ऐसा कमेंट करके बताएं, उस चीज़ के लिए मैं वीडियो आपको बनाऊंगा। तो इस चैनल पे अगर आप नए हैं फ्रेंड, तो सब्सक्राइब कीजिएगा फ्रेंड। ओके, अपना ख्याल रखें, टेक केयर, बाय।